अंकित कुमार जी आपके फरमाइश पर एक प्यारा सा रिंगटोन लेकर आए हैं। ध्यान दीजिएगा, यदि आप लोगों को भी किसी ने नाम का रिंगटोन या शायरी बनवाना है तो नाम लिखे कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए सुनाते हैं इस रिंगटोन को। अंकित कुमार कहाँ टहल रहे हैं? आपका फ़ोन बज रहा है, जल्दी से उठा लीजिए और बात कर लीजिए और अपना मूड फ्रेश कर लीजिए। मिस्टर अंकित कुमार, आपका कॉल आया है, किसी ने आपको याद किया है। अंकित कुमार जी, आप दिल के बहुत ही अच्छे हैं, प्लीज़ फ़ोन उठा लीजिए।